आज हम यहाँ पे राज मंदिर गए हुए हैं और सोनू जी अपने साथ में आ रहे हैं आज, क्योंकि वो थोड़े पीछे किसी काम से गए हुए हैं। सोनू जी ने यहाँ पर सारी सॉस ख़त्म कर दी और 1, 2 और 3 हरी लाल पीली सब ख़त्म कर दी इसने। भैया के पास दोबारा मांग रहे हैं सॉस, भैया भी देते हैं। सोनू जी ने चम्मच तोड़ दी मोमोज में। भाई सब कैसा एक नंबर भाई। आज मोमोज के मजे लिए जा रहे हैं, बहुत बढ़िया बनाते हैं भैया। बीट जी देखो यार, बीट लग रही है, शानदार बीट लगी हुई है। भाई के तो पसीने आ रहे हैं भाई। सर्दी इसी से निकलेगी, सर्दी सर्दी यही डाइट लेनी है तेरे को। आज ये लाल मिर्च इसके साथ का बहुत ही बढ़िया लगा भाई के आके यहाँ पे मोमोज खा के। बर्गर खाया एक मोमोज की प्लेट, और बहुत ही अच्छा लगा हमारे को खा के। अब है ना राइटर साहब तैयार हो गए। अब है ना ये है सोनू भाई की स्टार्ट कर। ये है भाई का, और ये मेन हाईवे पर ही है, खड़माड़ा के पास में, टोडी मोड़ है जस्ट आगे। आइसक्रीम है, बहुत ही बढ़िया है। इस सेगमेंट की ये सबसे बेहतरीन आइसक्रीम है, और हमारे दुकान पहले से लगी हुई है, और हम रोड लगाने की कोशिश कर रहे हैं, और अच्छे से लगाने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि कोरोना जा चुका है हमारे को दवाई लेने में। कोरोना जा चुका है तो नई कौन सी आएगी? डेंगू भी अभी फिलहाल चल रहा है, तो ये नई, ये डेंगू से मिलता जुलता बढ़िया वाली सर्दी अच्छे से लगनी चाहिए। मुझे बताओ अगला ट्रिप कब बनाए अपन? अब बस जल्दी बनने वाला है भाइयों के लिए, नया वीडियो जल्दी आ रहा है। अब ट्रिप का आज धनतेरस हो गई, कल छोटी दीपावली 2 तारीख हो गई, और कल बैठेंगे सब भाई। 9:30 बजे, 9:30 रात के 9:30 बजे आइसक्रीम चल रही है। सन्नाटा का मजा आप ही लो, हम नहीं खाएंगे क्या? ये हमारे हाथ में भी है, हम भी खाएंगे। ओके, जो आप आइसक्रीम है। हैप्पी धनतेरस सबको, और छोटी दीपावली की, बड़ी दीपावली की सबको शुभकामनाएं। हमारी ये फेवरेट है, जो हम खाना खाने के बाद ये जरूर खाते हैं, और बाकी भाई देख रहे हैं हमारे को। भाई श्याम सरकार है, और श्याम सरकार सबकी सरकार होती है।
शाम जी चलेंगे यार अपन यार, कब चले? बिल्कुल चलेंगे, कब चले? बस अब नेक्स्ट हाँ? चलेंगे दीपावली बाद में, 11 को चलेंगे शाम बाबा की। शनि स्टार चलो पार्किंग में, पहले हम तो देखते हैं यहाँ पे। ये है शनि स्टार जो हम मूवी देखने वाले हैं, ऊपर वाली। अरे मूवी को नाम आइए, हाँ इंटरनेट देख रहे हैं क्या? नीचे वाले देख रहे हो, सॉरी इंटरनेट देख रहे हैं। और बाकी यहाँ पे रश ज़्यादा नहीं है। और ये खड़ी हमारी बाइक, और ये हमारे साथ शुभम आया आज। मूवी का सीन दिख रहा है, मूवी वगैरह देखने आए हुए हैं। और इस बिल्डिंग का काम चल रहा है लेकिन आज तक पूरा नहीं हुआ।